बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आसूची भयंकर कालबैशाखी आउ एपटे डराउची बात्या सेपटे राज्य में प्रबल ग्रीष्म प्रभाव जारी पश्चिम ओडिशार अधिकांश सहर में 40 डिग्री ऊपर तापमात्रा दिन में खरा राति की कालबैशाखी जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखचोंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आस्तुवा बेल आइकन को बज रखतांतु। तबे राज्य में प्रबल ग्रीष्म प्रभाव जारी रही पश्चिम ओडिशार अधिकांश अंचल में तापमात्रा 40 डिग्री ऊपर रहितवा रेकर्ड कर जायछि। पानीपाग केन्द्रर सूचना अनुसार आसंता 4 दिन पर्यंत पश्चिम ओडिशा रे प्रबल ग्रीष्म प्रभाव जारी रहिबो जहाँकि याकु नहीं सतर्क रहिबाकु जिला प्रशासन पक्षरु निवेदन कर जायछि। अन्यपटे मालकानगिरी जिले में जिलापाल अध्यक्षतार ग्रीष्म प्रभाव एवं संभाव्य ग्रीष्मकालीन बात्या परिस्थितिर मुकाबला को नहीं एक बैठक अनुष्ठित होइछे। तबे दक्षिण बंगोपसागर दक्षिण अंडमान सागर एवं निकोबर द्वीपपुंज अंचल गुड़िक मौसुमी आज अग्रसर होइछे। तबे आगामी 3 ରୁ 4 दिन मध्य दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु दक्षिण अंडमान बंगोपसागर अंडमान सागर एवं अंडमान एवं निकोबर द्वीपपुंजर आहुरी किछि अंशरे अग्रसर पई पाग संपूर्ण अनुकूल रहिछे। अन्य पक्षरे आसंता 24 घंटा मध्य घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा नहीं गंजाम नयगढ़ खोर्धा कटक ढेंकानाल जाजपुर भद्रक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा आदि जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर जाइछे। आउ सेपटे दाना बांधुछि पुणी एक बात्या फाबियन।